रख दो, यहीं रख दो, यहीं से रख दो, कोई दिक्कत नहीं, बाद में देखेंगे। क्या चाहिए? पेपर है, पेपर ये एक्स्ट्रा है ना, तुरंत सूख जाता है एकदम। ये पहले का लगा हुआ है। अच्छा अच्छा, वो प्रीवियस वाला वो हार्ड है जो ऊपर लगा हुआ था। छूट जाए, दिक्कत नहीं है इससे कुछ। ना ना, वो तो एक बार में सेट हो जाता है पेस्ट लगाते ही। छूटेगा थोड़ी ना, रिमूवल है वैसे, छूटता नहीं है, जब दोबारा रिप्लेस होगा तब। ये मदरबोर्ड में तो वो जो इसमें ये हमें रजिस्टर्ड हो जाए ना, इसका की विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का मदरबोर्ड चेंज करने से आपको डालना पड़ जाएगा वो हार्ड डिस्क में रहता है। हार्ड डिस्क में रहता है, तो बायोस में जाके मदरबोर्ड चेंज करके रिप्लेस करके डालते भी हैं। हाँ, वो तो मैं जेन्युइन करने के लिए हाँ, कर दोगे ना वो उसकी डिटेल होती है, सीरियल नंबर वगैरह। बायोस में कंप्लीट कर देते। कि हार्ड डिस्क खोले वगैरह सब सेट कर दिया मामला। हाँ, लग जाता है, वायर नहीं लगने हैं हार्ड डिस्क के नीचे। कनेक्टर निकाल दिया होगा। पहले मदरबोर्ड इंस्टॉल कर लो, फिर केबल लगाओ, उसके बाद इसको लगाओ, फिर बाकी के पार्ट्स इंस्टॉल करो, तब जाके कवर लगाओ। देखना कहीं छूट ना जाए पेज। फिंगरप्रिंट है पहले। बायोमेट्रिक है, वो हटा मत देना, बायोमेट्रिक चाहिए।
बैटरी तो रिमूव कर रखी है ना? लगा लगा दी। लगा दी। रिमूव हो जाती है तो लगाना। चलो चार्ज होना हो दिख जाएगा। पावर आ रही है अब तो। और बहुत ज़्यादा आ रही है। डीएम से क्या होता है? डीएम आई है इसकी डिटेल अपडेट करनी होती है। मदरबोर्ड की। वो भी बूटेबल होगा, डायरेक्ट इसलिए पेन ड्राइव से चल गया है नहीं? हाँ बूटेबल होता है। वो फ़ोन में आता होगा पहले। टाइम क्या हुआ है? एचपी की ये डिटेल आ जाती है। इसी से डालते हो कोड, जो कोड इसमें रहता है। इसका सीरियल नंबर डाल के बाकी सारी डिटेल इसकी इसी में होती है।